लखनऊ मेल दिल्ली और लखनऊ के बीच में चलने वाली बहुत ही पॉपुलर ट्रेन है। और ये ट्रेन जो है दोनों जगह से दिल्ली और लखनऊ लगभग जो है रात को चलती है। ओवरनाइट जर्नी है इसकी। और ये लगभग जो है 10 बजे छूटती है लखनऊ और दिल्ली से। और 10 बजे छूटने के बाद ये जो है ऑलमोस्ट मॉर्निंग में जो है 6 से 7 के बीच में जो है पहुंच जाती है, अपनी जर्नी कवर कर लेती है। ये जैसे मैंने बताया कि आपका लखनऊ जंक्शन से चलती है और रात को 10 बजे करीब है। और हफ्ते के अंदर जो है 7 दिन चलती है। ऐसे ही जो है न्यू दिल्ली से चलने वाली जो ट्रेन है ये भी जो है 22:05 पे चलती है, यानी 10:05 पे स्टार्ट होती है और हफ्ते में जो है सारे दिन चलती है। ये जो ट्रेन है इसके अंदर LHP कोचेस लगे हुए हैं और जिससे कि इसकी जो जर्नी है काफ़ी कंफर्टेबल है। और इसकी जो स्पीड है इस ट्रेन की मैक्सिमम जो है 140 किलोमीटर पर आवर के करीब है। और ये जो है ड्रिवन होता है WAP7 जो इलेक्ट्रिक लोको है इंडियन रेलवे का। काफ़ी लेटेस्ट और हैवी ड्यूटी इंजन है, हाई स्पीड इंजन है, उससे जो है ड्रिवन है। और ये टाइमली जो है आपका अपने डेस्टिनेशन से जो है इसका जो है डिपार्चर हो जाता है। तो इसमें कभी कभी जो है इस टाइप की एक चेन पुलिंग की जो है कॉमन जो है जहाँ देखा गया है प्रॉब्लम कि लोग बाग जो है अपना टाइम से नहीं पहुँच पाते हैं, ट्रेन उनका छूट जाता है तो वो चेन पुलिंग करते हैं। लेकिन ये छोटी समस्या है, लेकिन फिर भी जो है ये ट्रेन जो है अपना टाइम कवर अप कर लेती है और राइट टाइम जो है पहुँचती है ऑलमोस्ट। ये लखनऊ में जो है प्लेटफॉर्म नंबर 6 से जाती है, जहाँ पर आपका टैक्सी या जो है स्टैंड भी है। और इस प्लेटफॉर्म के साइड में तो जो हैवी लगेज की जो प्रॉब्लम है लोगों की, इसमें जो है उनको फैसिलिटी दिया गया है कि वो अपने लगेज को जो है डायरेक्ट जो है टैक्सी द्वारा, अपनी गाड़ी द्वारा, ऑटो द्वारा जो है यहाँ आ सकते हैं और इसमें लोड कर सकते हैं। बाद में बंद कर थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक एंड गिव योर कमेंट्स एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स यू।